और अदरवाइज हमारा जिला पूरा सुरक्षित है। सिर्फ बांध टूटने की परिस्थिति में हमको तकलीफ है, जो कि संभावना बहुत रिमोट है। हम तैयारी इसलिए कर रहे हैं कि अगर नहीं तैयारी करके रखे तो हमारा बदनामी होगा कि प्रशासन हाथ पे हाथ डाला रहा। तो तैयारी को सिर्फ लोग पैनिक में ना, इतना सब आर्मी है, सब है हमारे पास सहायता करने के लिए। पहले तो कुछ भी नहीं था, ऑलरेडी आर्मी कैंप कर रहा है गोलीगंज। एनडीआरएफ का 4 टीम हेलीकॉप्टर वहां पे पूर्णिया में आया हुआ है। पूर्णिया के पूरा जिला प्रशासन, वहां कहीं बाढ़ आने का संभावना नहीं है। पूर्णिया का पूरा जिला प्रशासन हम लोगों की सहायता करने के लिए वो भी इसी मोड में तैयार है। तो इसलिए लोगों को पैनिक में बिल्कुल भी आने की आवश्यकता है।